बसंत ऋतुओं की रानी है। शरद ऋतु के अंत में जब लोहड़ी और माघी के बाद बसंत आता है तो डाली डाली कोंपलें निकल आती, पत्ते फूट पड़ते, प्रकृति अंगड़ाई लेती है, शरीर में नया रक्त प्रवाहित होता है। हरे अंकुरित जंगल के पेड़ जोबन पर आते हैं। गेहूं के अंकुरित होते ही सरसों, तोरिया, तारामीरा और अलसी के फूल खिलते हैं। ऐसा लगता है मानो प्रकृति खिलखिलाकर हंस रही हो। आई बसंत पाला उड़ंत, बचपन से हम इसका जिक्र सुनते आ रहे हैं। बसंत ऋतु में धरती अंगड़ाई लेती हुई प्रतीत होती है। शब्द साधक रचनाकारों ने इस ऋतु का प्रयोग सर्वत्र अपने काव्य मोतियों में किया है। भगत कबीर जी ने सबसे पहले इस बसंत ऋतु का जिक्र गुरबाणी में किया। उन्होंने लिखा है, मौली धरती मौलिया आकाश, कट कट मौलिया आत्म प्रगास। गुरु नानक देव जी ने भी इस ऋतु का सुंदर उल्लेख किया है और तीसरे गुरु अमरदास जी ने फूल बनराए शब्द के माध्यम से खिली हुई बसंत ऋतु का वर्णन किया है। बसंत ऋतु में हमें ऋतुओं की महारानी की झलक दिखती है। बसंत आते ही श्री हरिमंदिर साहिब में बसंत राग के शब्द गाए जाने लगते हैं। हर रागी और कीर्तनिया सिंह बसंत राग का गायन कहीं ना कहीं जरूर करते हैं। गुरबाणी के अनुसार जो प्राणी प्रभु के नाम रंग में रंगे हुए होते हैं, जिन जीव आत्माओं के अंतस्करण में सृजनहार और पालनहार प्रभु की याद, उसका चिंतन निरंतर चलता है, उनके लिए सदैव बसंत है, हमेशा परम आनंद है। सद बसंत गुर मिले देव। गुरु ग्रंथ साहब की पावन वाणी जिन 31 रागों में निबद्ध है, बसंत उनमें से एक प्रमुख राग है। ये बसंत ऋतु में ही गाया जाता है। इस राग के गायन की प्रारंभता मकर संक्रांति की रात श्री हरिमंदिर साहिब अमृतसर में अंतिम कल्याण शब्द चौकी से होती है और ये राग होले मोहल्ले तक निरंतर गाया जाता है। होले मोहल्ले के जोड़ मेले के समापन वाले दिवस पर अरदास उपरांत इस राग के गायन का प्रचलन भी समाप्त होता है। पंजाबी कविता में बसंती चीरे और बसंती चोले का बार बार उल्लेख मिलता है। शहीद भगत सिंह और उनके साथी शूरवीरों ने मेरा रंग दे बसंती चोला गाकर पूरे देश की क्रांतिकारी कतारों में जोश भर दिया था। पंजाबी साहित्य के तमाम प्रामाणिक कवियों ने बसंत ऋतु का सुंदर ढंग से उल्लेख किया है। कवियों और सूफी कवियों ने इस मौसम के प्रासंगिक उदाहरणों के साथ समय की एक तस्वीर चित्रित की है। पंजाबी कवि धनीराम चात्रिक जी के काव्य में अधिकतर ऋतुओं, त्योहारों, मेलों और लोक रीति रिवाजों का जिक्र है। चात्रिक जी लिखते हैं, फुल्लां दी पटारी पीले पोंछणी शिंगारी, ये छलेडी जई नारी केड़ी चंचल कुमारी है। छलेडे जही नारी केड़ी चंचल कुमारी है। तैला की पावे कला सुतियां जगावे पई, तैला की पावे कला सुतियां जगावे पई। चित होया चित चढ़ी अखां नूं खुमारी है। चित होया चित चढ़ी अखां नूं खुमारी है। वीर हकीकत राय की शहादत भी लाहौर में बसंत पंचमी के ही दिन हुई थी। नाय हकीकत राय की शहादत पर पंजाबी कवि आगरा ने एक बड़ी कविता लिखी है।
कूका नामधारी पंथ हर साल भैनी साहिब में बसंत पंचमी का उत्सव मनाता है, क्योंकि कूका आंदोलन के संस्थापक सतगुरु राम सिंह जी का जन्म भी लुधियाना जिले के भैनी अरैया गांव में हुआ था। पिछले कुछ वर्षों से यह पंजाब सरकार द्वारा आधिकारिक स्तर पर मनाया जाता है। इस अवसर पर जहां बसंत राग गाया जाता है, वहीं कवि कवीशर बसंत रुत महिमा गाते हैं। बसंत पंचमी से वसंत ऋतु की भविष्यवाणी की जाती है। ये पर्व प्राचीन काल से चला आ रहा है। हमारे बुजुर्गों में यह पर्व सुवनता के नाम से प्रसिद्ध था। वे इस अवसर पर कामदेव की पूजा करते थे और गुलाबी वस्त्र पहनकर समूह में गाते थे। पंजाबी कवि, देशभक्त और पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री ज्ञानी गुरमुख सिंह मुसाफिर जी की ये रुबाई हमें बसंत के वातावरण से परिचित करवाती है। रुत बसंत नवा रस पाया, हर बूटे हर डाली, हर शै दे विच जोबन खेड़ा, हर शै दे विच लाली, कलियां हसियां गुंचे महके, मौले जंगल बेले, पर सुके ओ रहे अभागे, जड़ न जिना संभाली। प्रोफेसर मोहन सिंह जैसे आधुनिक समर्थ कवि ने भी अपने काव्य में बसंत ऋतु का प्रयोग किया है। आए जदों जवानी ना भौं ते लगे तली, दगे शरीर भारे विच ज्यों सोने दी डली, नाड़ां दे विच मचलदी रत शोख ते बली, कहंदियां वाह जवानी दा मौसम सुहावना, मल्लो मल्ली आकाशां दा बनना परौना। प्रोफेसर पूरन सिंह जी अपने काव्य में बसंत के मौसम का बहुत ही सुंदर उल्लेख करते हैं। उनका मुक्त नृत्य प्रदर्शन अधिक परिष्कृत प्रतीत होता है। कक्करां ने लुट पुट नंग कर छड्डे रुख, हो गए निहाल अज पुंगर के डालियां, डालियां कचाह वांग कूलियां नूं जिंद पई, आलणे दे बूटा वांग खंबियां उछालियां, बागां विच बूटियां ने डोडियां उभारियां ते मिठी मिठी पौणा आके सुत्तियां उठालियां, खिड़ खिड़ हसदियां वसिया जहान वेख, गट्टे उत्ते केसर गुलाब उत्ते लालियां, फुल्लां भरे गमलियां नूं जोड़िया कतार बन, हरी हरी घाह दी विछाई उत्ते मालियां, बुलबुल फुੱਲ फुੱਲ फुल्लां दे सदके लए, भौरे लटबौरियां नूं आईयां खुशहालियां, पंछियां ने गाविया हिंडोल ते बसंत राग, चिरां पिछों रब ने मुरादां ने विखालियां, केसरी दुपट्टे नूं बसंत कौर पहन जदों, डोरेदार नैणा विचों सुट्टियां गुलालियां। प्रोफेसर मोहन सिंह की कविता है कि वेख बसंत खाब अंदर में, तक्की पीड़ हिजर दी, हंजुआं दे दरिया वाग निकले, वेख चिरोका दर्दी। तो इसकी मैं हिंदी भी कर देती हूँ कि जब मैंने बसंत को अपने ख्वाब में देखा, अपने स्वप्न में देखा, तो देर का जो मन में ठहरा हुआ एक दर्दी था, एक दर्द जानने वाला था, मेरा एक हिस्सा था, वो बोली कि मोहन तू कैसे शायर बन जाता अगर मैं मर ना जाती। सो बसंत का अपना ही एक रंग होता है।